प्रणाम सभी को। मैं वर्षा कुमारी। होली की बहुत बहुत शुभकामनाएं। अखिल भारतीय ग्रामीण साहित्य मंच के द्वारा गुप्त न्यूज मीडिया कवरेज को भी धन्यवाद जो हमें आमंत्रित किया और इस होली को और भी रंगों की वर्षा को यहाँ पे बिखेरने के लिए बहुत सारे कविगण आए हैं। तो मैं मधुकर जी से रिक्वेस्ट करूंगी कि वो अपने चंद शब्द आपके सामने रखें। मैं मधुकर देलवी मंच पर विराजित सभी इसमें आ रही हैं मंच पर विराजित सभी मान्यवरों को नमस्कार करता हूँ, होली का अभिनंदन करता हूँ। श्रोतागण जो हैं उनको भी मेरी तरफ से बहुत बहुत होली का अभिनंदन। आपके सामने होली की पहले चर्चा करूँगा कि होली मनाई क्यों जाती है और उसके बाद कैसे मनाई जाती है, दोनों बातों की चर्चा करेंगे। सबसे पहले ध्यान से देखिएगा। असुर राजा हिरण्यकश्यप का बेटा था प्रहलाद। असुर राजा हिरण्यकश्यप का बेटा था प्रहलाद। विष्णु भक्त था, करता था दिन रात प्रभु को याद। विष्णु भक्त था, करता था दिन रात प्रभु को याद। बड़ी यातना दी बाप ने, कहा मानो मुझको ईश्वर। बड़ी यातना दी बाप ने, कहा मानो ईश्वर। बोला प्रहलाद मेरा मन मंदिर तो है प्रभु जी से आबाद। वाह वाह वाह। असुर राजा ने दिया बहन होलिका को फरमान। असुर राजा ने दिया बहन होलिका को फरमान। आग में नहीं जलोगी, मिला हुआ है तुम्हें वरदान। गोदी में लेकर प्रहलाद को बैठ गई वह अग्नि में। होलिका जल गई, बच गई प्रहलाद की जान। क्या बात। याद में उसकी हर साल खुशी मनाता है जन जन। याद में उसकी हर साल खुशी मनाता है जन जन। उससे पहली रात को सब करते हैं होलिका दहन। अगले दिन रंग गुलाल व भरी पिचकारियां लेकर निकल पड़ती मस्त टोलियां तब करने मनोरंजन। फागुन पूर्णमासी को आता है होली का त्योहार। फागुन पूर्णमासी को आता है होली का त्योहार। रंग और गुलाल से खेलते भाईचारे का त्योहार। भूलकर शिकवे शिकायत मनाते हैं सब मिलकर। गले लगा भुजिया खिला दिखलाते अपना प्यार। फागुन का महीना आया, आ गई रंगीली होली। फागुन का महीना आया, आ गई रंगीली होली। घर से देखो निकल पड़ी छैल छबीलों की टोली। हाथों में अबीर गुलाल लेकर दिलों में भरे उमंग। ढूंढ रहे सब कोई गुलबदन मस्त हसीना छबीली। घर से बाहर निकलो सब गोरी खेलन को होली। घर से बाहर निकलो सब गोरी खेलन को होली। शर्म हया सब छोड़ो, आई है बांके छोरों की टोली। कर लो अपनी हसरत पूरी, बरसाओ इन पर लठ। कर लो अपनी हसरत पूरी, बरसाओ इन पर लठ। मौका है दस्तूर भी है, कर लो इनसे हंसी ठिठोली। होली का त्योहार आया, छाई बहार चमन में। जब होली का त्योहार आता है तो चारों तरफ हरियाली छाई जाती है, चमन जो गुलजार हो जाते हैं। होली का त्योहार आया, छाई बहार चमन में। आज सजन मुझे अंग लगा, आग लगी है बदन में। रंग बिरंगे फूलों से हम खेलेंगे मन भावन होली। खो जाएंगे ख्वाबों में, उल्लास भरे अपने मन में। क्या बात, क्या बात। डगर डगर पीकर भंग निकलते हैं मस्त नर नारी। डगर डगर पीकर भंग, मैं नहीं कहता पियो, लेकिन ऐसा होता है। डगर डगर पीकर भंग निकलते हैं मस्त नर नारी। रंग बिरंग कपड़ों में नर, पहने नारी चोली सारी। दोनों तरफ जोश है पूरा, दिलों में हूट उकी है। दोनों तरफ जोश है पूरा, दिलों में उठ रही है हुक। रंग डाल रहे एक दूसरे पर, मस्ती में खाते गारी। गाली भी खाते हैं लेकिन मस्ती। गलियों और बाजारों में उड़ रहे रंग गुलाल। गलियों और बाजारों में उड़ रहे हैं रंग गुलाल। मस्ती में खेल रहे हैं होलियां गोपियां और गवाल। क्या बात, क्या बात। गलियों में बाजारों में उड़ रहे हैं रंग गुलाल। मस्ती में खेल रहे हैं होली गोपियां और गवाल। रंगों गुब्बारों पिचकारी की सज गई हैं दुकानें। पीकर भंग सभी बच्चे बड़े मचा रहे धमाल। राधा राधा पुकार रहे, जब तक राधा और कृष्ण का नाम नहीं आए तब तक होली पूरी नहीं होती। राधा राधा पुकार रहे हैं, देखो ब्रजभूषण घनश्याम।
राधा राधा पुकार रहे हैं देखो ब्रजभूषण घनश्याम, ढूंढ रहे हैं गली गली डगर डगर हुई सुबह से शाम। रंग भरी पिचकारी लेकर मोहन घूम रहे बरसाने में, वाह रंग भरी पिचकारी लेकर मोहन घूम रहे बरसाने में। लठ ले आई नारियां बचकाएंगे कैसे कुलखाम। वाह होली खेल रहे वृंदावन में मस्त हो कृष्ण मुरारी, होली खेल रहे वृंदावन में मस्त हो कृष्ण मुरारी। रंग गुलाल है हाथों में कंधे पर लटकी पिचकारी। होली खेल रहे वृंदावन में मस्त हो कृष्ण मुरारी। रंग गुलाल है हाथों में कंधे पर लटकी पिचकारी। नाच रहे हैं झूम झूम कर भीगे कपड़ों में कन्हैया, नाच रहे हैं झूम झूम कर भीगे कपड़ों में कन्हैया। ढूंढ रहे हैं गली गली अपनी सखी राधा प्यारी। धन्यवाद। मधुकर जी ने बहुत ही अच्छे शब्दों से होली को दर्शाया, पूरा एक नज़रिया रख दिया कि कैसे होली मनाते हैं। और अब मैं अंकुर जी को कहूँगी कि वो अपने कुछ चंद शब्दों से जनता को बताएं कि रंगों की बौछार कराएं। अखिल भारतीय ग्रामीण साहित्य मंच और गुप्त न्यूज़ का बहुत बहुत धन्यवाद, और कवि रंजन शर्मा जी और काव्या पटेल जी का बहुत बहुत धन्यवाद यहाँ आमंत्रित करने के लिए। तो होली की बहुत बहुत बधाइयाँ सबको सबसे पहले, और कवि रंजन जी को समर्पित मेरी कुछ लाइनें। हुआ यूँ कि पिछली बार रंजन जी गए थे एक कवि सम्मेलन में, और वहाँ से होली वाले दिन वो अपने घर पहुँच नहीं पाए, तो भाभी हो गई नाराज़। अब भाभी जब नाराज़ हुई तो इन्होंने कई बार कॉल करके मनाने की कोशिश करी, लेकिन वो मानने को तैयार नहीं। इन्होंने मैसेज किया कि जब फ्री होना तो हमें कॉल बैक कर लेना। भाभी ने कॉल तो करी नहीं, उन्होंने एक लाइन लिख के भेज दी, क्या बात करनी है, बस इतनी ही लाइन। और रंजन जी के मन में जो फिर एक कविताओं का पूरा उमाग निकला, उसे मैं आपके सामने रखता हूँ। वो जब कहती है कि क्या बात करनी, वाह वो जब कहती है कि क्या बात करनी, तो लगता है दिल खोल कर ही मैं रख दूं। वाह वो जब पूछती है कि क्या बात करनी, तो लगता है दिल खोल कर ही मैं रख दूं। कहूँ उससे वो सब जो मैं सोचता हूँ, हर एक अपने में जज्बात रख दूं, हर एक अपने में जज्बात रख दूं। वो काजल, वो बिंदिया, वो होठों की लाली, वो पायल की छन छन लहराती जुल्फें काली, हो मदमस्त साड़ी में उसका संवरना, वो मेरी तरफ उसका लहरा के चलना, वाह वो मेरी तरफ उसका लहरा के चलना। वो आंखों से आंखों में चुपके से कहना, हूँ लगती मैं कैसी पहन के ये गहना, हूँ लगती मैं कैसी पहन के ये गहना। तो अब आगे रंजन जी ने जो और सोचा और कहा अपने मन ही मन में भाभी के लिए, वो सुनिएगा। हूँ लगती मैं कैसी पहन के ये गहना, मेरी एक नज़र उसको पिघला ही डाले, वो मोम की गुड़िया शर्म को संभाले, वो पलकें जो झुक जाए चेहरे पे उसकी, रति भी स्वयं आके नजरें उतारे, रति भी स्वयं आके नजरें उतारे। बताइए। शुक्रिया। तो देवों को पुष्प वर्षा करनी पड़ेगी, देवों को पुष्प वर्षा करनी पड़ेगी, जो यौवन पे मोहिनी श्रृंगार डाले, वाह जो यौवन पे मोहिनी श्रृंगार डाले। तो अब उसके बाद रंजन जी ने भाभी को सिर्फ 4 लाइनें लिख के भेजी, जो कि कुछ इस प्रकार थी। अब फोन ही एक माध्यम बचा है, होली में ना मिलने का गम सजा है, इसलिए कॉल तो कर लिया कर ओ जाना, इसलिए कॉल तो कर लिया कर ओ जाना।
तेरे बिन यहाँ कोई रंग ना बचा है, वाह तेरे बिन यहाँ कोई रंग ना बचा है। बहुत बढ़िया। तो इन लाइनों को लिखा, लेकिन लिखने के बाद भाभी क्योंकि थी नाराज, उन्होंने किया कोई जवाब नहीं और रात भर परेशान रही, रोती बिलखती रही। अगले दिन आई होली, जिसमें खेलते हैं सब रंग, लेकिन भाभी हमारी दिखी बेरंग। तो जब भाभी दिखी बेरंग तो रंजन भैया ने दिया एक सरप्राइज और पहुंच गए, घंटी बजाई। जैसे ही घंटी बजी और भाभी ने गेट खोला, गेट खोलते ही रंजन भैया की पहली झलक उनको दिखी और उनका गम और खुशी दोनों आपस में मिल गए और आंखों से अश्रु की धार बह पड़ी। वाह गम तो था ना मिलने का, लेकिन अब खुशी जो आई तो खुशी और गम दोनों मिलके अश्रुओं की धार में परिवर्तित हो गए। तब रंजन भैया ने उनसे कुछ कहा, जो कि सुनिएगा। तो रंजन भैया ने उनसे कहा, जब भाभी की आंखों में आंसू देखे, मुस्कुरा कर मिलना है दुनिया का दस्तूर, मुस्कुरा कर मिलना है दुनिया का दस्तूर, मैं तुम्हें टूट कर रोने की आजादी देता हूँ। वाह मुस्कुरा कर मिलना है दुनिया का दस्तूर, मैं तुम्हें टूट कर रोने की आजादी देता हूँ। बहा देना अपना हर गम, दिल की हर परेशानी को दरिया बनाकर, समेट लूंगा उसे समंदर की तरह, वाह समेट लूंगा उसे समंदर की तरह। और जब सूख जाए दरिया का पानी तो बस मुस्कुरा देना, जब सूख जाए दरिया का पानी तो बस मुस्कुरा देना, सब कुछ भुला देना। क्यों? क्योंकि जब मुस्कुराती हो तो बहुत अच्छी लगती हो, जब मुस्कुराती हो तो बहुत अच्छी लगती हो, आंखों से बिल्कुल बच्ची लगती हो। वाह जब मुस्कुराती हो तो बहुत अच्छी लगती हो, आंखों से बिल्कुल बच्ची लगती हो। यूं लगता है किसी ने बचपन दिखा दिया, यूं लगता है किसी ने बचपन दिखा दिया, वो अटखेलियां वो लड़कपन दिखा दिया। वाह मासूमियत हया का पर्दा बन जाती है, मासूमियत हया का पर्दा बन जाती है, देखने वालों के हृदय में सितार से झंकराती है। मासूमियत हया का पर्दा बन जाती है, देखने वालों के हृदय में सितार से झंकराती है। और जब झटक देती हो जुल्फे मुस्कान के साथ, वाह और जब झटक देती हो जुल्फे मुस्कान के साथ, कामदेव की पत्नी रति भी स्वयं तेरा रूप देखकर लज्जा जाती है। वाह क्या अभिव्यक्ति है, वाह। बहुत सुंदर अभिव्यक्ति। मान ली जानी चाहिए। बिल्कुल। ऐसी महान व्यक्तित्व वाली स्त्री ले रखी है। तो वैसे तो भाभी हमारी बहुत सख्त महिला हैं, वैसे तो भाभी हमारी बहुत सख्त महिला है, लेकिन यहाँ वो पिघल गई, यहाँ वो पिघल गई। और रंजन भैया का हाथ उन्होंने पकड़ा और घर के भीतर ले गई। फिर बिल्कुल, क्या और फिर उसके बाद मोहे अपने ही रंग में रंग दे, मोहे अपने ही रंग में रंग दे, दिलदार सावरे, मोहे अपने ही रंग में रंग दे, दिलदार सावरे। और फिर जो होली हुई वो ना भाभी भूल पाई ना भैया। बहुत बहुत धन्यवाद आप। अंकुर जी ने जैसा कि होली की एक रासलीला की छवि दिखाई, वैसे ही अब मैं कृष्ण जी से कहूंगी कि वो एक रंगों की वर्षा करें और होली को और भी सुंदर और भी रंगीन बनाएं। आप सभी दर्शकों को होली की बहुत बहुत शुभकामनाएं। ग्रामीण साहित्य मंच और गुप्त न्यूज के सौजन्य से ये कार्यक्रम हुआ, तो इसके लिए बहुत बहुत आभार सभी दर्शकों का। और अभी एक मुक्तक के साथ मैं जुड़ता हूं आप सभी से कि रात दिन में जला हूं तुम्हारे बिना, क्या बात। सूखा हूं न फला हूं तुम्हारे बिना, ये सावन के झूले यूं कहते हैं मुझसे, ये सावन के झूले यूं कहते हैं मुझसे, अकेला ही झूला हूं तुम्हारे बिना, अकेला ही झूला तुम्हारे बिना। होली के कार्यक्रमों में कवियों की जो व्यवस्थाएं हैं बहुत अनियमित हो जाती हैं और कवि जो लोग हैं वो बहुत
देरी से घर पहुंचते हैं। तो अभी हाल ही में दिल्ली का चुनाव हुआ, तो किस प्रकार पत्नियां कवि का स्वागत करती हैं, एक छोटा सा हास्य का व्यंग है, उसी से शुरू करूंगा कविता अपनी। कि जैसे ही यदि कवि शाम को घर बहुत जल्दी आ जाता है तो पत्नी द्वार पर उसका स्वागत करती है भाजपा के चुनाव चिन्ह कमल को लेकर कि आइए सब कुछ ठीक ठाक है। इसी के क्रम में यदि अगले दिन वो 2-2.5 घंटे जब कभी लेट हो जाता है तो पत्नी का यहाँ पर चुनाव चिन्ह बदल जाता है, वो चुनाव चिन्ह आ जाता है कांग्रेस का। तो कांग्रेस के चुनाव चिन्ह से पत्नी उसका स्वागत करती है। फिर यदि तीसरे दिन कभी और रात को 12-12:30 बजे लेट हो जाता है और फिर द्वार खोलता है तो उसका स्वागत होता है आम आदमी के चुनाव चिन्ह से। मैं यहाँ पर कोई संकेत नहीं दे रहा हूं आपको, ऐसा ही एक घटना मेरे साथ हुई रात को कि रात को मैं एक कार्यक्रम से लौट रहा था, मुझे 2-2:30 बज गए थे। मैंने सोचा कि तीनों चुनाव चिन्ह तो जा चुके हैं, आज तो मजा है आराम से जाएंगे। लेकिन जैसे ही द्वार खोला पत्नी घर ले गई तो किचन में ले गई, तो फिर मेरा स्वागत किया गया चकला, बेलन, गिलास ये सभी से। मैंने पूछा आज क्या था, बोला कभी निर्दलीय चुनाव लड़े हो तो ये था। अभी मैं अपनी एक कविता जिसका शीर्षक है कि मिलन तुम्हारे संगम का ना भूल आज तक पाया हूं, और ये वर्णन है कि राधा रानी से दूर होने के बाद श्री कृष्ण जी द्वारका के राजा बन गए थे और होली पर उनकी याद आती है कि राधा तुम से मैं कैसे मिलता था, तो तुम्हारा और मेरा जो प्रेम था उसी का वर्णन है जी। कि मिलन तुम्हारे संगम का, मिलन तुम्हारे संगम का ना भूल आज तक पाया हूं। सुन लो मेरी करुण कहानी, तुम्हें सुनाने आया हूं, तुम्हें सुनाने आया हूं। नैन तुम्हारे बोल रहे थे, भेद तुम्हारा खोल रहे थे, हो जैसे तीखी तलवारें, भाव तुम्हारे सबसे नारे। रहते हो क्यों मुझसे रूठे, खेल प्रेम के बड़े अनूठे। रहते हो क्यों मुझसे रूठे, खेल प्रेम के बड़े अनूठे। तेरी मूरत है जो मन में, तेरी मूरत है जो मन में, उसे दिखाने आया हूँ। मिलन तुम्हारे संगम का ना भूल आज तक पाया हूँ। सुन लो मेरी करुण कहानी, तुम्हें सुनाने आया हूँ। केस तुम्हारे यूं लहराए, नभ में जैसे बादल छाए। तेरा मुख चंदा सा शीतल, बातें मीठी है मन चंचल। ना जाने प्रेम का रोग लगा है, मेरे जो हृदय में जगा है। जो तेरे है मन में रमाया, जो तेरे है मन में रमाया, वही वही प्रेम जगाने आया हूँ। सुन लो मेरी करुण कहानी, तुम्हें सुनाने आया हूँ। प्रेम मानो कुसुम हो अधर तुम्हारे, मैं नदिया तुम मेरे किनारे। शोभित जैसे नभ और तारे, तुम शोभित जैसे नभ और तारे। तुम हो धवनी और मैं शंख हूँ, तुम हो पंछी मैं पंख हूँ। जीवन पथ पर साथ चलो तुम,
जीवन पथ पर साथ चलो तुम, मैं तुम्हें बुलाने आया हूँ, मिलन तुम्हारे संगम का। अंतिम बंद पढ़ता हूं कि श्री कृष्ण जी कहते हैं कि जब मैं गोकुल छोड़ के जा रहा था तो अंतिम बार मैं जब तुमसे मिला था तो क्या चेष्टा थी। अंतिम बार मिला था तुमसे, देख तुम्हें मुस्काया था, हृदय की पीड़ा सृजन से बस मन ही मन रह पाया था, मन ही मन रह पाया था। तुम भी बोल रही थी अब घर जाऊं, अब घर जाऊं, सदियों तक जो रहा अधूरा, सदियों तक जो रहा अधूरा, वही प्रेम दिखाने आया हूँ, मिलन। इसी कार्यक्रम की अगली श्रृंखला में हम जुड़ते हैं कवियत्री श्री वर्षा जी से। वर्षा जी का साहित्य में अद्भुत योगदान है। श्रृंगार, वीर और ओज को बहुत अच्छे से लिख रही हैं। आजकल उनका जो रिसर्च है वो प्रयोगवादी कविताओं पे बहुत अच्छा है और हम उनसे चाहेंगे कि होली के अवसर पर वो प्रयोगवादी अच्छी कविताएं सुनाए हमारे दर्शकों को और इसी से प्रेरित करें श्री वर्षा जी। जी धन्यवाद कवि कृष्ण जी को मुझे इतने सारे अलंकारों से नवाजा। मैं अखिल भारतीय ग्रामीण साहित्य मंच को और गुप्त मीडिया को भी शुक्रिया करूंगी, साथ ही साथ कवि रंजन भैया को भी शुक्रिया करूंगी कि मुझे आमंत्रित किया। बाकी सभी कवियों ने बहुत ही अच्छे से रंगों की बौछार की, किसी ने रासलीला को दर्शाया, किसी ने रंगों की एक अच्छी सी खुशहाल वाली जर्नी दिखाई है। मैं थोड़ा सा कुछ अलग रंगों को पेश करूंगी जो जीवन के रंग हैं। और जो भी यहाँ लोग हैं वो सुनहरे रंग तो देखते ही हैं, लेकिन वो रंग बहुत कम लोग देखते हैं जो जीवन में रहता है लेकिन दिखता नहीं है। तो मैं उन रंगों को कुछ सामने रखूंगी कि एक रंग है सांवला, एक रंग है सांवला, एक रंग है गोरा, रंग कितने सतरंगी हैं। एक रंग है सांवला, एक रंग है गोरा, रंग कितने सतरंगी है। जीवन जब रंग दिखाता है तो वो रंग कितने बेरंगी है। अगली पंक्तियां संभालिएगा जरा कि अपने अपनों ने रंग भरा तुम्हारा, अपने अपनों ने रंग भरा तुम्हारा, इन्हें तुम बिखरते देखोगे। मेरे सामने सब वरिष्ठ कवि हैं, ये तो बहुत अच्छे से जिंदगी को देखे होंगे करीब से। जी, ये बहुत करीब से आप देखे होंगे, तो वो बहुत जिन्होंने जिंदगी को बहुत करीब से देखा होगा उनके वो काफी हद तक जुड़ पाएंगे कि अपने अपनों ने रंग भरा तुम्हारा, इन्हें तुम बिखरते देखोगे, अंत यहीं तक नहीं सीमित है, अब स्वयं से छूटते देखोगे। मुझे लगता है कि सभी को किसी ना किसी चीज का घमंड होता है, मुझे भी था, हर किसी को होता है और समय बता देता है कि घमंड सही चीज नहीं है। तो अगली पंक्तियां हैं कि घमंड था कि सब अपने हैं, घमंड था कि सब अपने हैं, एक क्षण में भ्रम टूटेगा, ये जीवन का रंग है, हर पल बदलता रहेगा। और ये तेरा है वो मेरा है, ये तेरा है वो मेरा है, कहते कहते डाल टूटती जाती है, भला वो कब तक अकेला रहे, जमी से निकला और जमी में मिल जाती है। कि कितने सुनहरे रंग देखे थे, हर इंसान सुनहरे रंग देखे। मैं तो ईश्वर से प्रार्थना करूंगी कि सभी खुशहाल देखे और बहुत ही सुनहरे रंग देखे, लेकिन वास्तविकता है कि जिन्होंने जिंदगी के रंग देखे हैं वही आगे बढ़ पाए हैं। तो अगली पंक्तियां हैं कि कितने सुनहरे रंग देखे थे, हर रंग की अपनी खासियत थी, कितने सुनहरे रंग देखे थे, हर रंग की अपनी खासियत थी, जीवन ने जब रंग दिखाया तो वो सब कल्पना मात्र थी। हर एक पात्र का इस जीवन में एक रंग निश्चय है। मेरा मानना है कि घबराइए नहीं,
आराम से चलिए, रंगों को संभालिए, संजोइए, अपने आप में लाइए। तो जितने अच्छे से संभालेंगे उतने ही आप सुनहरे रहेंगे। तो हर एक पात्र का इस जीवन में एक रंग निश्चय है, लाल, पीला, हरा, नीला, काला भी इनमें समन्वय है। सभी रंगों के सम्मिलन से, अंतिम पंक्तियां है, इसके बाद मैं अपने शब्दों को विराम दूंगी कि सभी रंगों के वीरेंद्र सिंह कौशल मेरा नाम है। उत्तर प्रदेश के अलीगढ़ जिले में मदापुर मेरा गांव है। भारतीय रेल का सेवानिवृत्त इंजीनियर हूं। मेरी तरफ से सभी को हृदय से नमस्कार है। मेरी तरफ से सभी को हृदय से नमस्कार है। आज 14 मार्च 2025 दिन शुक्रवार है। आज मेरा होली पर नारी की पीड़ा भरा पैगाम है। आज मेरा होली पर नारी की पीड़ा भरा पैगाम है। आज कानून पर रूढ़िवाद भारी है। आज कानून पर रूढ़िवाद भारी है। लगता है हमारी शिक्षा विवेक वाली नहीं, अंधविश्वास वाली है। आज कानून पर रूढ़िवाद भारी है। लगता है हमारी शिक्षा विवेक वाली नहीं, अंधविश्वास वाली है। लानत है आज पढ़े लिखे वैज्ञानिक, लानत है आज पढ़े लिखे वैज्ञानिक युग को। आंखों के सामने जल रही नारी है। आंखों के सामने जल रही नारी है। नारी को जलाने की प्रथा गलत है। नारी को जलाने की प्रथा गलत है। शिक्षित होने के बाद भी हम नहीं हटा पा रहे रूढ़वादी परत है। नारी को जलाने की प्रथा गलत है। शिक्षित होने के बाद भी हम नहीं हटा पा रहे ये रूढ़वादी परत है। किस कानून के तहत सदियों से होलिका को जलाते आ रहे हो? किस कानून के तहत सदियों से होलिका को जलाते आ रहे हो? मृत्यु उपरांत भी नहीं हो पा रहा होलिका की सजा का अंत है। मृत्यु उपरांत भी नहीं हो पा रहा होलिका की सजा का अंत है। वे लोग महान थे जिन्होंने मिलकर सती प्रथा का अंत किया। वे लोग महान थे जिन्होंने मिलकर सती प्रथा का अंत किया। नहीं तो आज विधवाएं सती प्रथा की भेंट। सशक्तिकरण का दौर है। बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ की बात हो रही है। फिर भी आज नारी को कौशल इंसाफ नहीं मिल पा रहा है। फिर भी आज नारी को कौशल इंसाफ नहीं मिल पा रहा है। सदियों से होली की आग में नारी जलाई गई। सदियों से होली की आग में नारी जलाई गई। सती प्रथा की आग में नारी जलाई गई। सदियों से होली की आग में नारी जलाई गई। सती प्रथा की आग में नारी जलाई गई। अरे अब तो नारी पर अत्याचार बंद करो। अरे अब तो नारी पर अत्याचार बंद करो। दहेज और बलात्कार की आग में भी नारी जलाई गई। दहेज और बलात्कार की आग में भी नारी जलाई गई। बात आई गई करने की जगह विवेकपूर्ण विचार करना होगा। बात आई गई करने की जगह विवेकपूर्ण विचार करना होगा। हम सबसे पहले मानव हैं, कौशल मानवता पर चलना होगा। हम सबसे पहले मानव हैं, कौशल मानवता पर चलना होगा। समाज नारी की होली जलाने का खूब अभ्यस्त हो चुका है। समाज नारी की होली जलाने का खूब अभ्यस्त हो चुका है। अगर हमें बहन बेटियां प्यारी हैं तो नारी की होली जलाना, अगर हमें बहन बेटियां प्यारी हैं तो नारी की होली जलना कौशल रोकना होगा। अगर हमें बहन बेटियां प्यारी हैं तो नारी की होली जलना कौशल रोकना होगा। जय हिंद, जय भारत। बहुत बढ़िया था। एक और है होली पर, थोड़ा इससे हटके है। इस कविता का टाइटल है छोड़ो ये गिरगिटिया रंग। होली पर हम बड़ा प्रेम दिखाते हैं, बाकी टाइम नहीं दिखाते हैं प्रेम। छोड़ो ये गिरगिटिया रंग। हम बरसाती मेढक हैं, वर्षा आने पर टर करें। हम बरसाती मेढक हैं, वर्षा आने पर टर करें। प्रेम दिखाते होली पे हम झगड़ा पूरे बरस करें। हम बरसाती मेढक हैं, वर्षा आने पर टर करें। प्रेम दिखाते होली पर हम झगड़ा पूरे बरस करें। हंसी ठिठोली रंगोली का प्रेम बिना फीका हर रंग।
हंसी ठिठोली रंगोली का प्रेम बिना फीका हर रंग, चैन अमन लोगों को बांटो छोड़ो ये गिरगिटिया रंग, चैन अमन लोगों को बांटो छोड़ो ये गिरगिटिया रंग। बाड़ी शीतल मधुर बनाओ बोल चाल त्यागो बेढंग, वारी शीतल मधुर बनाओ बोल चाल त्यागो बेढंग, दिल की पिचकारी से छोड़ो प्रेम और खुशियों के रंग, दिल की पिचकारी से छोड़ो प्रेम और खुशियों के रंग। दिल में जलाओ प्रेम की होली बरसाओ प्रेम का रंग, दिल में जलाओ प्रेम की होली बरसाओ प्रेम का रंग, चैन अमन लोगों को बांटो छोड़ो ये गिरगिटिया रंग। आगे है, गायब हो रही सद्भावना भाईचारा प्रेम कहां, गायब हो रही सद्भावना भाईचारा प्रेम कहां, होली पर भिड़ते हम पीकर, होली पर भिड़ते हम पीकर भांग धतूरा और मदरा। गायब हो रही सद्भावना भाईचारा प्रेम कहां, होली पर भिड़ते हम पीकर भांग धतूरा और मदरा। कौशल कहते जगह जगह होती देखी होली में जंग, कौशल कहते जगह जगह होती देखी होली में जंग, चैन अमन लोगों को बांटो छोड़ो ये गिरगिटिया रंग, चैन अमन लोगों को बांटो छोड़ो ये गिरगिटिया रंग। नारी पर अत्याचार की रोको ये रूढ़ बाध्यता, नारी पर अत्याचार की रोको ये रूढ़ बाध्यता, जला रहे होली रूप में एक नारी की क्यों तुम चिता। नारी पर अत्याचार की रोको ये रूढ़ बाध्यता, जला रहे होली रूप में एक नारी की क्यों तुम चिता। पहले भी समाज जलाता था नारी को पति के संग, पहले भी समाज जलाता था नारी को पति के संग, चैन अमन लोगों को बांटो छोड़ो ये गिरगिटिया रंग, चैन अमन लोगों को बांटो छोड़ो ये गिरगिटिया रंग। आगे 4 लाइन और हैं। घूम रहे बेखौफ ये बलात्कारी सीना तान, घूम रहे बेखौफ ये बलात्कारी सीना तान, कितनी बेटियों की रोज जल रही होलियां शमशान। घूम रहे बेखौफ ये बलात्कारी सीना तान, कितनी बेटियों की रोज जल रही होलियां शमशान। इन होलियों पर समाज क्यों नहीं है हैरान दंग, इन होलियों पर समाज क्यों नहीं है हैरान दंग, चैन अमन लोगों को बांटो छोड़ो ये गिरगिटिया रंग, चैन अमन लोगों को बांटो छोड़ो ये गिरगिटिया रंग। जय हिंद जय भारत। अब मैं कवि रंजन शर्मा जी से कहूंगी कि वो इस मंच को अपने शब्दों से नवाजे। वैसे वो हास्य कवि में काफ़ी गिने चुने लोगों में जाने जाते हैं और यहाँ आए उनके लिए मैं बहुत शुक्रिया अदा करती हूँ। अभी मंच आपका है। आप सबको नमस्कार। गुप्त न्यूज का विशेष धन्यवाद। शुरुआत करता हूँ। होली के रंग बिरंगे में लिपट जाऊं, इंद्रधनुषा सतरंगे में लिपट जाऊं। होली के रंग बिरंगे में लिपट जाऊं, इंद्रधनुषा सतरंगे में लिपट जाऊं। मैं भी चाहता हूं देश सेवा करना, मैं भी चाहता हूं देश सेवा करना, पर किस्मत कहां की तिरंगे में लिपट जाऊं। एक होली की कविता है जो कि आज तक तो सुने हैं कि पत्नी वियोग में तड़प रही है, लेकिन आज मैं आपको बता रहा हूं कि जो पति परदेश में है उनके ऊपर क्या बीत रहा है होली के महीने। सोशल मीडिया पर आऊं मैं या वीडियो कॉल लगाऊं मैं, सोशल मीडिया पर आऊं मैं या वीडियो कॉल लगाऊं मैं, परदेश में कैसे जी रहा कैसे तुझको समझाऊं मैं। अब तुम ही बता मुझे सजनी कैसे तुम्हें रंग लगाऊं मैं, अब तुम ही बता मुझे सजनी कैसे तुम्हें रंग लगाऊं। ना गांव मिले ना जवार मिले ना कौनो रिश्तेदार मिले, ना गांव मिले ना जवार मिले ना कौनो रिश्तेदार मिले, बस मालिक के ताना सुनते रहें इतना ही हमके प्यार मिले, इतना ही हमके प्यार मिले। होली में छुट्टी मिला नहीं मुरझाया फूल भी खिला नहीं, होली में छुट्टी मिला नहीं मुरझाया फूल भी खिला नहीं, कुछ दिन और धीर धरो रानी सारे बंधन तोड़ के आऊं मैं। अब तुम ही बता मुझे सजनी कैसे तुम्हें रंग लगाऊं मैं, अब तुम ही बता मुझे सजनी कैसे तुम्हें रंग लगाऊं मैं। किस्मत में गरीबी लिखा गया औकात अमीरी दिखा गया, किस्मत में गरीबी लिखा गया औकात अमीरी दिखा गया, मजदूरी ही मजबूरी है राजा हरिश्चंद्र बिका गया।
कैसे तेरा मन बहलाऊं मैं दिल चीर के कैसे दिखाऊं मैं, कैसे तेरा मन बहलाऊं मैं दिल चीर के कैसे दिखाऊं मैं। अब जीऊं मरूंगा साथ तेरे परदेस कभी ना आऊं मैं। अब तुम ही बता मुझे सजनी कैसे तुम्हें रंग लगाऊं मैं। अब तुम ही बता मुझे सजनी कैसे तुम्हें रंग लगाऊं मैं। ये भाभी जी की याद में लिखा गया है, बिल्कुल कृपया अपने पे ले। बहुत बढ़िया, बहुत ही उम्दा आपने सुनाया। और जो राजनीति चल रही है उस पे भी आपने बड़ा ही एक अलग ही नज़रिया दिखाया। तो अब मैं दयाराम जी को आमंत्रित करूंगी कि वो अपने शब्दों से इस होली के माहौल को और भी रंगीन बनाएं। होली के शुभ अवसर पर रंजन द्वारा जो माहौल बनाया हुआ है, राजनीतिक लेवल पर भी जो जोगी सरारा हो रहा है उसमें फिर मिलावट करते हैं। हाथी के ऊपर कहा था कि हाथी भटका पंजा भटका और साइकिल चकनाचूर और खिला कमल सान राली खुशी मिले भरपूर, बोलो जोगी सारा रा रा। एक बार फिर से इस पंक्तियों को दोहराइए जी। हाथी भटका पंजक भटका साइकिल चकनाचूर खिला कमल सान राली खुशी मिले भरपूर, बोलो जोगी सारा रा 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 रा। और इस महंगाई के मालूम, चाहे महंगा हो जाए पेट्रोल 150 पार, अच्छे दिन की कमी नहीं बढ़िया है ये सरकार, बोलो जोगी सारा रा रा रा। झूठे वादे करके नेता लड़ते खूब चुनाव, भोली भाली जनता के दिल में करते गहरे गाव, बोलो जोगी सारा रा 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 रा। रिश्वत खोर करे चुनाव नेता संविधान को नष्ट, रिश्वत खोर नेता करे संविधान को नष्ट, मंचों पर भाषण है बढ़िया उनका बड़ा भ्रष्ट, जोगी सारा रा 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 रा। और शराब पीने वालों के लिए कि कच्ची देसी ठर्रा पप्पू पिला रहे हैं रंगीन, कच्ची देसी ठर्रा पप्पू पिला रहे हैं रंगीन, और पैसे की परवाह नहीं है चाहे बिके जमीन, जोगी सारा रा रा रा। कि नेताजी के कोठी कटरा अवसर नीचे लॉन, और हर नुक्कड़ पर मजदूर बिठाला फांसी चढ़े किसान, बोलो जोगी सारा रा रा। अभी सरकार बनी दिल्ली में कि अन्ना जी अन्ना रहे किरण गई कमल और, अन्ना जी अन्ना रहे किरण गई कमल और मनीष जी दारू बेचें केजरीवाल चले जेल की ओर, बोलो जोगी सारा रा रा। और भैया जी खुश रहे पूरे भौजी रही उदास, भैया जी खुश रहे और भौजी रही उदास, मोदी जी ने जोर लगाया अब तक नहीं हुआ विकास, बोलो जोगी सारा रा रा। और पता चला है राजधानी में पप्पू फिर हार, पता चला है राजधानी में पप्पू फिर हार, मूड पकड़कर रोके कहते मिटेंगे अब की बार, जोगी सारा रा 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 रा। और अभी आज क्रिकेट का भी मौसम है कि विराट प्रतिभा पर भारत को अभिमान, बॉलीवुड बॉल पर बोल्ड हुए कप्तान, बोलो जोगी सारा रा रा रा। धन्यवाद। फिर से आपका एक बार स्वागत है काव्या की होली में। और आपको अब मैं काव्या जी से मुलाकात करवाती हूँ। ये अब अपने इस होली को और भी खुशनुमा बनाएंगे अपने शब्दों से। तो काव्या जी अब ये मंच आपका है। शुक्रिया वर्षा जी का जिन्होंने मुझे मंच दिया। और सबसे पहले मैं आप सभी को होली की शुभकामनाएं देना चाहती हूँ। जैसे कि रंगों का त्यौहार है तो होली तो मसाने और बरसाने दोनों की बहुत ही फेमस है। तो इस पे जब श्री कृष्ण राधा को छोड़ के जाते हैं बरसाने से, तो उनका जो विरह होता है, हमेशा तो साथ रहते हैं लेकिन उनका जो विरह होता है, चाहे वो प्रेम विरह हो, दोस्ती का विरह हो, तो उस पे मेरी कुछ पंक्तियां हैं। कौनो बहाना करके
आजा बेवफाई में कौनो बहाना करके, आजा बेवफाई में किकरा के रंग लगाए, तोहरा जुदाई में किकरा के रंग लगाए, तोहरा जुदाई में। तोहरा बिना होली आके रंग बेरंग बा, तोहरा बिना होली आके रंग बेरंग बा, फगुआ में रोवेला चूड़िया कलाई में। शुक्रिया। और इसी पे हैं 4 पंक्तियाँ। दूर हूँ तुमसे कैसे तुम्हें रंग लगाऊं मैं, दूर हूँ तुमसे कैसे तुम्हें रंग लगाऊं मैं, होली का त्योहार कैसे संग मनाऊं मैं। अब तो हर पल याद तेरी ही आएगी, अब तो हर पल याद तेरी ही आएगी, अब तुम ही बताओ कैसे व्यंग बनाऊं मैं, अब तुम ही बताओ फिर कैसे व्यंग बनाऊं मैं। और मैं महादेव की बहुत ही, मेरे आराध्य हैं महादेव, तो उन पे हैं। एक वैराग्य की वैरागिनी बनना चाहती हूँ, एक वैराग्य की वैरागिनी बनना चाहती हूँ, मोह माया से मुक्त सिर्फ उनकी होना चाहती हूँ। मैं से हम बनना चाहती हूँ, हाँ मैं अर्धनारेश्वर की अर्धांगिनी बनना चाहती हूँ। हर श्वास पर शिव को लिखना चाहती हूँ, हर श्वास पर शिव को लिखना चाहती हूँ, हाँ मैं शिव की सती बनना चाहती हूँ। शंकर की पार्वती कह लो या भोले की गौरी, शंकर की पार्वती कह लो या भोले की गौरी, हर जन्म हर रूप में उनको पाना चाहती हूँ। प्रेम में प्रतिपूर्ण होकर शिव शिव कहना चाहती हूँ, प्रेम में प्रतिपूर्ण होकर शिव शिव कहना चाहती हूँ। महादेव से आरंभ और उन पर ही अंत होना चाहती हूँ। एक बार ये लाइन फिर से दोहराइए। प्रेम में प्रतिपूर्ण होकर शिव शिव कहना चाहती हूँ, प्रेम में प्रतिपूर्ण होकर शिव शिव कहना चाहती हूँ। महादेव से आरंभ और उन पर ही अंत होना चाहती हूँ। बहुत बढ़िया। तोड़कर सारे प्रेम बंधन, तोड़कर सारे प्रेम बंधन शिव से नाता जोड़ना चाहती हूँ, हाँ मैं शिव की सती बनना चाहती हूँ, हाँ मैं शिव की सती बनना चाहती हूँ। शुक्रिया। काव्या की होली तो सच में बहुत ही उम्दा थी, और इसमें अगर महादेव शामिल हो जाए तो फिर तो ये होली जग से निराली होगी। अब मैं इस मंच को ज्योत्सना जी को देना चाहूँगी कि वो अब अपने शब्दों से रंगे भरें और संभाले संजोए बिखेरें। बहुत शुक्रिया आपका कि आपने मुझे ये मौका दिया, और आप सभी श्रोतागणों को मेरी तरफ से होली की शुभकामनाएं। और प्रेम रंगों का त्योहार है और प्रेम भी एक रंग ही है, तो मैंने प्रेम पर कुछ लिखा है। बहुत शुक्रिया। कि उसी के साथ चलना था, उसी के साथ चलना था, उसी से दूर होना है, हमें होना उसी का था जिसे अब भूल जाना है। उसी के साथ चलना था, उसी से दूर होना है, हमें होना उसी का था जिसे अब भूल जाना है। रहा वो 7 सालों तक मगर तरसा बहुत ये दिल। बहुत शुक्रिया। रहा वो 7 सालों तक मगर तरसा बहुत ये दिल, अभी सारी उम्र मेरी बिना उसके बिताना है। शुक्रिया। और देखें कि उसे नाराज होना था मगर वो दूर हो बैठा, उसे नाराज होना था मगर वो दूर हो बैठा, उसे मुश्किल बहुत होगा मुझे अब आजमाना है। किताबों में दिया उसका अभी भी याद बाकी है, किताबों में दिया उसका अभी भी याद बाकी है, बहुत है याद वो आता अभी यादें मिटाना है। और मिले हैं लोग जो मुझको नहीं है बात उनमें वो, मिले हैं लोग जो मुझको नहीं है बात उनमें वो, मगर होगा कहीं कोई अभी सारा जमाना है। बहुत शुक्रिया।
और जहाँ देखूं कहीं देखूं नहीं उसके सिवा कोई, जहाँ देखूं कहीं देखूं नहीं उसके सिवा कोई, नहीं आसान होगा ये मगर उसको भुलाना है। और देखें कि कुछ पंक्तियां हैं जो मैं आप लोगों के सामने रखना चाहूँगी। इसी मंथ में हम होली भी सेलिब्रेट कर रहे हैं और अभी हमने पिछले कुछ दिनों पहले वुमेंस डे भी सेलिब्रेट किया था, तो उसी से जुड़े कुछ भाव हैं मेरे, मैंने जो लिखा था औरतों के लिए, औरतों की तरफ से जितना मैं समझ पाई। बहुत शुक्रिया। कि कभी समझा नहीं मुझको, कभी सब भूल जाते हैं, कभी समझा नहीं मुझको, कभी सब भूल जाते हैं, सहारा मांग के मुझसे अकेला छोड़ जाते हैं। और नहीं सुनता कभी कोई दिले फरियाद को मेरे, नहीं सुनता कभी कोई दिले फरियाद को मेरे, चलो आए अगर हैं तो अभी तुमको सुनाते हैं। बहुत शुक्रिया। कि बिता दी है जहां बचपन उसे हूँ मायका कहती, बिता दी है जहां बचपन उसे हूँ मायका कहती, कहा माने जिसे अपना पराया वो बताते हैं। और अगर 25 की थी मैं तजुर्बा 60 मांगा है, अगर 25 की थी मैं तजुर्बा 60 मांगा है, भले बेटी कहे मुझको कहाँ ये मान पाते हैं। नहीं है घर कहीं मेरा नहीं कोई ठिकाना है, सभी हैं दूर हमसे हम पराया धन कहाते हैं। क्यों लाही नहीं दूं चांद को अपनी जमी पे मैं, नहीं रोटी हुई जो गोल तो अनपढ़ बताते हैं। बहुत शुक्रिया। और इसी से एक शेर बस और देखें, उसके बाद मैं अपना जगह लूंगी। कि मगर अबला नहीं हूँ मैं तभी सब सह रही हूँ मैं, मगर अबला नहीं हूँ मैं तभी सब सह रही हूँ मैं, जिसे अपना बताती हूँ वही मुझको सताते हैं। बहुत धन्यवाद, बहुत धन्यवाद। मैं वर्षा कुमारी स्वागत करती हूँ फिर से आपका काव्या की होली में। और अब हमारे साथ है नवनीत तिवारी जी, मध्य प्रदेश से आए हैं और काव्या की होली को और भी सुंदर और भी रंगों से सजाने के लिए ये अपने कुछ शब्दों से रंगों की बौछार करेंगे। अब ये मंच आपका है। शुक्रिया मैम आपका जो आपने मुझे ये मंच दिया। सबसे पहले तो सभी दर्शकों को होली की शुभकामनाएं। मेरा नाम नवनीत तिवारी है, मैं बीना जिला सागर से आता हूँ। और होली का माहौल है तो 4 लाइनें थोड़ा सा मस्ती भरी होती हैं, फिर उसके बाद मैं होली के बारे में कुछ जो भी मैंने लिखा है वो आप लोगों तक रखूँगा। कि हमारे दुश्मन भी आज के दिन हमारे यार हो गए, हमारे दुश्मन भी आज के दिन हमारे यार हो गए, बेवफा लोग भी वफादार हो गए, बेवफा लोग भी वफादार हो गए। और जरा सा गुलाल हमने भी क्या लगाया उनको होली पर, वो खुद को समझ बैठे राधा और हम उनके लिए कृष्ण अवतार हो गए। चलिए सुनिएगा कि प्रेम का रंग लगा कर तो देखो, प्रेम का रंग लगा कर तो देखो, सुर्ख आंखों से तुम मुस्कुरा कर तो देखो, सुर्ख आंखों से तुम मुस्कुरा कर तो देखो। फूल पतझड़ में भी खिल जाएंगे, तुम इस तरह से होली मना कर तो देखो। किस तरह से सुनिएगा कि हम होली जलाते तो हैं हर बरस, हम होली जलाते तो हैं हर बरस, इस बरस अहम को अपने जला कर तो देखो, इस बरस अहम को अपने जला कर तो देखो। एक अगला बंद सुनिएगा, वो भी होली पे ही है, बात होली की है तो ज्यादातर मैं होली के बारे में ही आपको पेश करूंगा। कि अब के बरस होली में उनको रंग लगाएंगे, अब के बरस होली में उनको रंग लगाएंगे, सारे गिले शिकवों को
सारे गिले शिकवों को पल में ही मिटाएंगे, सारे गिले शिकवों को। सुनिएगा कि आएंगे वो जब दहन होलिका में, आएंगे वो जब दहन होलिका में, तब उनसे गले लग कर रंग लाल लगाएंगे, तब उनसे गले लग कर रंग लाल लगाएंगे। इस बार होली में, सुनना सर, इस बार क्या करना है वो सुनिएगा कि इस बार होली में गमों को जलाएंगे, इन होली वाले रंगों से, इन होली वाले रंगों से फिर दुनिया नई सजाएंगे, फिर दुनिया नई सजाएंगे। अब के बरस होली में उनको रंग लगाएंगे। ये होली का त्योहार तो प्रतीक है प्रेम का त्योहार तो प्रतीक है प्रेम का। इस उत्सव को हम मिलजुल कर मनाएंगे। अब के बरस होली में उनको रंग लगाएंगे। बहुत बहुत धन्यवाद। अब थोड़ा सा मैं जो लिखता हूँ मैं वो सुनाने का मन है मेरा। मैं थोड़ा सा अभी आपको सुन रहा था, आप भी थोड़ा सा वही तो दर्द अपने पास भी बहुत है। अच्छा। और यहाँ दर्द से मारे ही हैं। हाँ। मैडम कहा है कि जब दर्द है तभी शायर है। शायर की शायरी में जो दर्द आया है वो दर्द के बाद ही आया है। हाँ, ये कह सकते हैं। है ना? दर्द तो दरवाजे के अंदर हाथ भी डालने से दर्द होता है। अरे सर, तो सुनिएगा, अभी जैसे अभी थोड़ा सा शादी का माहौल अभी शांत हुआ है, अगले महीने से फिर शादी होगी। अच्छा। बहुत रूटीन मेंटेन है इनका। पूरा रिसर्च करने के बाद ही अपन उसको निकाल कर लाए हैं। और जब एक प्रेमी अपनी प्रेमिका की जब शादी होने के बाद पहली बार उससे मुलाकात हुई तो उससे कुछ सवाल करता है, तो वो सुनिएगा कि लाल जोड़े में जब तुम सजाई गई होगी। अच्छा। लाल जोड़े में जब तुम सजाई गई होगी, पैरों में पायल, हाथों में चूड़ा और माथे पर भी बिंदी लाल लगाई होगी। और पहनाई होगी जब तुमने बरमाला किसी और को। भावनाओं को समझिए। बिल्कुल, कि पहनाई होगी जब तुमने बरमाला किसी और को। सच सच बताना, उस वक्त तुम्हें मेरी याद आई होगी। पहला सवाल हुआ। अब दूसरा सवाल सुनिएगा, उसने आगे फिर क्वेश्चन किया है कि रात के 2 बज रहे होंगे, शायद फेरे चल रहे होंगे। रात के 2 बज रहे होंगे, शायद फेरे चल रहे होंगे, और भुलाकर तुमने पुराने वादों को फिर से तुमने नई कस्में खाई होंगी। भुलाकर तुमने पुराने वादों को फिर तुमने नई कस्में खाई होंगी, और बंधवाकर मंगलसूत्र उससे उसी से मांग सजवाई होगी। उसी से मांग सजवाई होगी। सच सच बताना, उस वक्त तो मेरी याद आई होगी। और अगला अंतिम शेर उसमें है कि जा चुके थे छोड़कर तुम शहर हमारा। फिर तुमने दुनिया नई वहां बसाई होगी। जहां गए हो वहां तुमने दुनिया नई बसाई होगी। और उठाया होगा उसने जब घूंघट तुम्हारा, तो आंखें तो तुम्हारी भी नम पाई होंगी। आंखें तो तुम्हारी भी नम पाई होंगी। क्या सच में उस वक्त तुम्हें मेरी याद आई होगी? बहुत बढ़िया। शुक्रिया, धन्यवाद। प्रणाम सभी को। मैं वर्षा कुमारी। होली की बहुत बहुत शुभकामनाएं। अखिल भारतीय ग्रामीण साहित्य मंच के द्वारा गुप्त न्यूज मीडिया कवरेज को भी धन्यवाद, जो हमें